गलत अच्छा नहीं लगता, सही अच्छा नहीं लगता, मैं तुमको जो सुनाता हूँ वही अच्छा नहीं लगता। पुलिस वाले जो कहते हैं गलत अच्छा नहीं लगता, सही अच्छा नहीं लगता, मैं तुमको जो सुनाता हूँ वही अच्छा नहीं लगता। नजर में खौफ में धड़कन में दिल में रखता हूँ, लेकिन बताओ क्या करें तुमको कहीं अच्छा नहीं। मेरा नाम विद्यावारी है, इसका वारी भी तखलिस इसमें प्रयोग हुआ है। उनके बिना जीना नहीं है दिल का फतवा है, उनके बिना जीना नहीं है दिल का फतवा है, उनके बिना जीना नहीं है दिल का फतवा है, जीना पड़ेगा उनके बिन कातिल का फतवा है। उनके बिना जीना नहीं है दिल का फतवा है, जीना पड़ेगा उनके बिन। कौन कौन जीने का उनके लिए, सभी लोग मुस्कुरा के बैठे हुए, जैसे कोई बोझ छोड़ता है वहाँ अकेले अकेले समय। उनके बिना जीना नहीं है दिल का फतवा है, जीना पड़ेगा उनके बिन कातिल का फतवा है। लहर में और भंवर में ही रहो कि वो अगर वारी है, इधर आओगे तो मिट जाओगे साहिल का फतवा। कुछ ऐसे पता है कि एक्चुअली मैं मुझे मालूम नहीं था कि आपका सम्मेलन भी करता है, पढ़ने को मैंने अदरवाइज में रिवाइज करके आता। कथा कहते हैं हिंदी मुक्तक है, ये बता तू अपनी किस्मत कब कलम मांगा करे, ये बता तू परमात्मा से प्रश्न, ये बता तू अपनी किस्मत कब कलम मांगा करूँ, कब तलक देता रहे तू, कब तलक पाया करूँ, तेरी दुनिया को भटका और रोता देख कर। ये बता तू अपनी किस्मत कब तलक मांगा करूँ, कब तलक देता रहे तू, कब तलक पाया करूँ, तेरी दुनिया को उपलखता और रोता देख कर। तू खुदा है बात में कब तलक मांगा, तेरी दुनिया को उपलखता और रोता देख कर, तू खुदा है बात में कब तलक मांगा। एक नज़्म है, नज़्म की कुछ लाइनों से आप जुड़े, जिसे पाकर बहुत खुश थे। हमारे सामने इतने जो चेहरे से आप लोगों की का उत्साह है, जिज्ञासा और चमक दिख रही है, तो ऐसा लगता है कि मौगज नगर के सर्वश्रेष्ठ लोग बैठे हुए, उनसे संवाद करते हुए नज़्म पढ़नी है। जिसे पाकर बहुत खुश थे वो शायद हमारे पास है। हम सब कुछ अच्छा रहते हुए भी परेशान होते हैं, तकलीफ सब मंजिल महफिल है, मजलिस है, रंग है, ख्वाब है, लेकिन फिर भी हमेशा चीज़ें स्थायी नहीं पाती। उस बात पर विषय है, जिसे पाकर बहुत खुश थे वो शायद तुम्हारे पास है, छूटी नहीं, बनाकर प्यार का रिश्ता फतह मंजिल लगी थी, हथेली में उसी के ही तुम्हारा हाथ है, रुकी नहीं, बनाकर प्यार का रिश्ता फतेह मंजिल लगी थी, हथेली में उसी के ही तुम्हारा हाथ है, वो रुकी नहीं। कि एक सपना जो बनमाफिक हुआ था अभी भी चल रहा है, कि एक सपना जो बनमाफिक हुआ था अभी भी चल रहा है, नींद है और आधी रात है, नींद टूटी नहीं बदली कोई शर्तें भी आलम की, नहीं आया है पत्ते झरने का मौसम, मगर महबूब दुनिया के मुझे इतना तो बतला दे, मगर महबूब दुनिया के मुझे इतना तो बतला दे, किसी की आँख में रौनक की जगह छा गई बदली, किसी की आँख की कोरों में आंसू क्यों नहीं पड़ा, मगर महबूब दुनिया के मुझे इतना तो बतला दे, किसी की आँख में रौनक की जगह छा गई बदली, किसी की आँख की कोरों में आंसू की नमी क्यों है।
सभी को फूल से पत्तों से फल से खुशबू से भर दे। सभी हर हाल में हंसने को पैदा क्यों नहीं होते। सभी को फूल से पत्तों से फल से खुशबू से भर दे। तुम्हारे हाथ में सब है मगर फिर भी कमी क्यों है। किसी की आंख की कोरों में आंसू की नहीं। और आखिरी में गजल, गजल ऐसी है कि मरकर भी उसूलों की हिफाजत करेंगे, मरकर भी उसूलों की हिफाजत। असल में इतना जोश, इतना खरोश, इतना ओज पड़ दिया है हमारे महाराज जी ने कि सब धूप ही नजर आता है। तुम्हारे मरकर भी उसूलों की हिफाजत करेंगे हम, मरकर भी। विपिन मिश्रा जी थोड़ा सा जुड़िए हमारे साथ, मेरी गजल जहाँ समझ में आ जाए वहाँ ठीक है, मैं आएगा ताली बजा, नहीं तो मैं समझ जाऊँगा कि आपको समझ कुछ नहीं आएगा। तो ये कठिन तो है पर थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा। नहीं ऐसा नहीं है, मैं तो ऐसे ही कह रहा हूँ, सब लोग बुद्धिमान लोग बैठे हुए। मरकर भी उसूलों की हिफाजत करेंगे हम, ये फूल है ये फूलों की हिफाजत करेंगे हम। शेर से जुड़ेंगे, मरकर भी उसूलों की हिफाजत करेंगे हम, ये फूल है ये फूलों की हिफाजत करेंगे हम। और हमराह हुए आपके जिन रास्तों से पांव, मरकर भी उसूलों की हिफाजत करेंगे हम, ये फूल है ये फूलों की हिफाजत करेंगे हम। हमराह हुए आपके जिन रास्तों से पांव, उन गलियों की धूलों की हिफाजत करेंगे हम। हमराह हुए आपके जिन रास्तों से पांव, उन गलियों की धूलों की हिफाजत करेंगे हम। तुम्हारे साथ ख्वाबों में जहां खेले जहां झूले, तुम्हारे साथ ख्वाबों में जहां खेले जहां झूले। उन बागों उन झूलों की हिफाजत करेंगे हम। और शेर है, गुलाब अपने गुलशन का उजाड़ करके भी वारिद है, गुलाब अपने गुलशन का उजाड़ करके भी वारिद है, तुम्हारे घर के बबूलों की हिफाजत। एक गजल सुना देता हूँ, गाना भी है खाना भी है क्या? अपनी एक गजल जो सबसे ज्यादा प्रिय है मैं उसको सुनाता हूँ। पांच शेर उस गजल में, एक नन्ही सी जान रखते हो ये खुद के लिए है, और अगर आपको भी लगे कि आपकी जान नन्ही है तो आप भी शामिल हो जाइए। एक नन्ही सी जान रखते हो, एक नन्ही सी जान रखते हो, दिल में कितना गुमान रखते हो। एक नन्ही सी जान रखते हो, दिल में कितना गुमान रखते हो। चंद लम्हों पे अख्तियार नहीं और सदियों की शान रखते हो। एक नन्ही सी जान रखते हो, मुझे लग रहा था कि मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, एक दिन एक्सीडेंट हो गया तो अस्पताल में भर्ती हो गया, नागपुर में एडमिट था तो वहाँ पढ़े पड़े उस गजले में। तो उसी में एक लाइन थी कि जब से जीने की लगा उस समय ऐसा हुआ कि लगता है कि अब जीना ना हो पाए। मैंने साहब एक लाइन हुई कि जब से जीने की संभावना कम हो गई तब से सांसों की अवमानना कम हो गई। तो हम सबको ये सोचना है कि हो सकता है कि हमारा यात्री भी हो, तो अपना जितना भी
सर्वश्रेष्ठ हो सब देना चाहिए। तो एक नन्ही सी चाल रखते हो, दिल में कितना गुमान रखते हो, चंद लम्हों पर अख्तियार नहीं और सदियों की शान रखते हो। पांव धरती पे टिकाना सीखो, पांव धरती पे टिकाना सीखो, ख्वाब में आसमान रखते हो, रूह की झोपड़ी भी टूटी है, रूह की झोपड़ी भी टूटी है, बेशकीमती मकान रखते हो और नेक मकसद भी हो उतना वारिद है जितनी मीठी जुबान रखते हो, नेक मकसद भी हो उतना वारिद है जितनी मीठी।